आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube चैनल डीजे क्लास में। फ्रेंड्स, यहां पर जो है बेल्ट्रॉन की तरफ से परीक्षा को लेकर बहुत ही बड़ा अपडेट आया है। ठीक है, 2019 का जो एग्ज़ाम होने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये जो लेटेस्ट अपडेट है आज का 2 नवंबर 2019 का है कि जो बेल्ट्रॉन डेटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामर के लिए यहाँ पर है। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूँ आप लोगों को कि जो आप लोग वेट कर रहे हैं एग्ज़ाम का, वो एग्ज़ाम नहीं है, बल्कि जो लोग काम कर रहे हैं पहले से बेल्ट्रॉन कंपनी में, वो लोग पास नहीं कर पाए थे, तो उन लोगों की वजह से यहाँ पर ये एग्ज़ाम होने वाला है। तो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ पूरा अपडेट। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर ले जा करके, जिसका कि CBT और टाइपिंग टेस्ट दोनों होने वाला है। और इसके लिए जो है आप डाउनलोड भी कर सकते हैं एडमिट कार्ड। तो कैसे कर सकते हैं, क्या है पूरा अपडेट, किसके लिए एग्ज़ाम है, सब कुछ बताएंगे आगे वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, ठीक है फ्रेंड्स। और जो लोग फॉर्म भरे हैं मार्च अप्रैल में नए डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो उनका एग्ज़ाम कब होगा वो भी आगे हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से पूरा देखिए। तो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर भी कीजिए। और आप चाहते हैं कि जॉब्स के अपडेट या इस तरह के अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा दीजिए बेल आइकन को, ताकि हमारी कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको अपडेट मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं क्या है बेल्ट्रॉन का नया अपडेट। तो फ्रेंड्स, ये रहा बेल्ट्रॉन का ऑफिशियल वेबसाइट बिहार का। तो यहाँ पर थोड़ा नीचे आइएगा तो देखिए यहाँ पर दिखा रहा है नोटिस एंड सर्कुलर में 3rd CBT टाइपिंग टेस्ट नोटिस, यानी जो है यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट का नोटिस आया है। और दूसरा यहाँ पर है कि एग्जिस्टिंग प्रोग्रामर 2nd CBT नोटिस। ठीक है, यहाँ पर दो तरह का है, एक जो है CBT है जो कि प्रोग्रामर के लिए है, और एक जो है 3rd CBT है जो कि टाइपिंग टेस्ट है, वो डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए है। तो इसका जो है PDF मैंने डाउनलोड कर लिया है। चलिए आपको दिखाते हैं एक एक करके, ठीक है। उसके बाद दिखाएंगे कि आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं इसका एडमिट कार्ड। तो चलिए पहले दिखाते हैं आपको डेटा एंट्री ऑपरेटर का टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो फ्रेंड्स, ये रहा कार्यरत डेटा एंट्री ऑपरेटरों के टाइपिंग परीक्षा की तिथि की सूचना। देखिए आपका पत्रांक 65/17/19 है, दिनांक 31/10/19 को ये इशू हुआ है। यानी जो बेल्ट्रॉन में काम कर रहे हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर, उनके बारे में चलिए देखते हैं क्या है। दिनांक 29 और 30 अगस्त 2019 को संपन्न हुई तृतीय दक्षता परीक्षा में MCQ में सफल परंतु टाइपिंग में असफल अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए दिनांक 7 नवंबर 2019 को टाइपिंग पुनः परीक्षा आयोजित की गई है। और अभ्यर्थियों का एडमिट कार्ड दिनांक 2 नवंबर 19 से, यानी आज से जो है बेल्ट्रॉन के वेबसाइट www.bsedc.bihar.gov.in पर उपलब्ध हो जाएगा, जहां से जो है जो लोग इसमें काम कर रहे हैं और टाइपिंग में सफल होना चाहते हैं, देना चाहते हैं, तो जो आपका ESIC नंबर है वो डालकर आप डाउनलोड कर सकते हैं अपना एडमिट कार्ड, और पुनः जो है टाइपिंग का पुनः परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। और आपको टाइमिंग और उसका जो प्लेस है, यानी स्थल कहाँ पर होगा, उसका विवरण आपको जो है एडमिट कार्ड में अंकित रहेगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ठीक है। तो ये उन लोगों के लिए है जो लोग पहले से काम कर रहे हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर का बेल्ट्रॉन में, और उन लोगों के लिए जो है एग्ज़ाम हुआ था जुलाई अगस्त में, ठीक है, 29-30 अगस्त को 19 में, लेकिन वो जो है MCQ में पास कर गए थे, लेकिन टाइपिंग में पास नहीं कर पाए थे। तो उनके वजह से यहाँ पर एक और मौका उनको दिया जा रहा है 3rd CBT के लिए, 3rd टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है उनका 2 नवंबर से, आज से शुरू हो चुका है डाउनलोड करने का एडमिट कार्ड कीजिए, और 7 नवंबर को आप लोगों का एग्ज़ाम है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि जो कार्यरत हैं, जो लोग इसमें बैठना चाहते हैं पुनः टाइपिंग टेस्ट में, तो उन लोगों का एग्ज़ाम 7 नवंबर को, मैं बता दूं फिर से एक बार, तो आप लोग को ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा और आप लोग को जानकारी मिली होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर ये था अपडेट। अब चलिए देखते हैं दूसरा, जो कि है आपका प्रोग्रामर के लिए। कार्यरत प्रोग्रामरों के CBT परीक्षा के द्वितीय परीक्षा की तिथि के संबंध में, जो लोग प्रोग्रामर के रूप में काम कर रहे हैं बेल्ट्रॉन में, उनके लिए है कि उपर्युक्त विषयक दिनांक 11/10/19 की सूचना के संबंध में अग्रेतर सूचित किया जाता है कि अगस्त 2019 की दक्षता परीक्षा में असफल अभ्यर्थियों के लिए द्वितीय CBT परीक्षा दिनांक 7/11/19 को आयोजित की गई है, और दिनांक
2/11/19 से यानी आज से भी इसका जो है एडमिट कार्ड आप लोग बेल्ट्रॉन के वेबसाइट पर उपलब्ध हो जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और फ्रेंड्स उसका जो है आप इजिक नंबर डालकर अपना डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड ऑनलाइन। ठीक है, उसमें भी जो है आपका स्थान और समय जो है एडमिट कार्ड में अंकित रहेगा। ठीक है, वही चीज़ है कि जो प्रोग्रामर का एग्ज़ाम हुआ था अगस्त 19 में, तो जो लोग फेल हो गए थे, उसमें सफल नहीं हो पाए थे, उनके लिए यहाँ पर दोबारा जो है दूसरा CBT आयोजित किया जा रहा है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्ज़ाम, ताकि इसमें आप लोग फिर से सफल हो सके, जो कि 7 नवंबर को आप लोग का एग्ज़ाम है। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैंने आप लोग को दिखा दिया डेटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामर जो कि पहले से काम कर रहे हैं उनका यहाँ पर अपडेट कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो 7 नवंबर को है। तो चलिए आप दिखाते हैं कि आप लोग जो है कैसे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन। तो ये रहा ऑफिशियल वेबसाइट। ठीक है, यहाँ पर था नोटिस एंड सर्कुलर, दिखा दिया मैं आपको दोनों का PDF। थोड़ा नीचे आइएगा, यहाँ देखिए न्यूज़ एंड इवेंट्स में दिखा रहा है यहाँ पर डाउनलोड एडमिट कार्ड फॉर डेटा एंट्री ऑपरेटर टाइपिंग के लिए। ठीक है, और दूसरा देखिए यहाँ दिखा रहा है कि डाउनलोड एडमिट कार्ड फॉर प्रोग्रामर CBT के लिए। ठीक है, और देखिए यहाँ दिखा रहा है दोनों का जो डेट है वो 2 नवंबर को यहाँ पर आज ही इसको अपडेट किया गया लिंक को, और मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना के ला रहा हूँ सबसे पहले, ताकि आप लोग को जो है जो काम कर रहे हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामर, और आप लोग जो कि इसमें एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो आप लोग तक ये खबर पहुंच सके और आप लोग जो है 7 नवंबर को आसानी से एग्ज़ाम में शामिल हो सके। तो आप लोग क्या करना है, जैसे मान लीजिए आप डेटा एंट्री ऑपरेटर हैं और टाइपिंग टेस्ट में शामिल होना चाहते हैं, तो अपना जो है अगर आप रजिस्ट्रेशन किए हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड। ठीक है, मैं चलिए यहाँ पर करता हूँ क्लिक, लेकिन ये खुलेगा नहीं क्योंकि मैं ये फ़ोन पे खोल रहा हूँ। देखिए योर डिवाइस इज़ नॉट अलाउड टू एक्सेस दिस पेज, यानी कि इस पेज में जो है नहीं खुलेगा फ़ोन में, ये जो है आपको लैपटॉप वगैरह में या जो सिस्टम है उसमें खुल के आप अपना इस्क नंबर डाल के डाउनलोड कर सकते हैं अपना एडमिट कार्ड। ठीक है, इस तरह से आप अगर प्रोग्रामर हैं तो इस लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से कर सकते हैं डाउनलोड अपना एडमिट कार्ड। ठीक है, तो मैं अभी जो है वीडियो बना रहा हूँ तो फ़ोन पे, तो इसीलिए वजह से फ़ोन पे खुल नहीं पा रहा है। फ़ोन आप खोलिएगा अपना कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, तो ये खुल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप जाके इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था अपडेट जो कि आप लोगों को देना था कि कार्यरत जो प्रोग्रामर है और डेटा एंट्री ऑपरेटर है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। टाइम भी नहीं है, आज 2 तारीख खत्म होने वाला है, तो आप लोग डाउनलोड कीजिए अपना एडमिट कार्ड और 7 तारीख को एग्ज़ाम में जोर बैठिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही था अपडेट, इसके लिए तो एक लाइक जोर कीजिए। और फ्रेंड्स मैंने बोला था कि जो एग्ज़ाम के लिए जो नया किए हैं रजिस्ट्रेशन डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, उनका मैंने एक वीडियो बनाया था कि नवंबर के दूसरे सप्ताह में जो है इसका एग्ज़ाम हो सकता है। ठीक है, जो कि लेटेस्ट अपडेट था, और उसके बाद जो है अभी तक कोई अपडेट नहीं हो पाया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद तो है कि होना चाहिए, लेकिन अभी तक जो है कोई भी नहीं आया है, क्योंकि उसमें टाइम ही चाहिए, एडमिट कार्ड वगैरह आना है, फिर सारा कुछ अरेंजमेंट करना है सरकार को, देखिए कब तक होता है। तो फ्रेंड्स इसके रिगार्डिंग में जैसे कोई आता है खबर कि आप लोग को जो नया डेटा एंट्री ऑपरेटर का एग्ज़ाम कब तक होगा, तो फ्रेंड्स आप लोग बने रहिए हमारे चैनल के साथ, ताकि अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहे। ठीक है, अभी तक जो है कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं आया है नवंबर दूसरे सप्ताह के एग्ज़ाम के बाद। ठीक है, वही अभी लेटेस्ट अपडेट है। लेटेस्ट अपडेट जैसे आता है तो मैं आपके लिए जरूर वीडियो बनाऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।